हेलो दोस्तों, माय नेम इज शुभम फ्रॉम पीबीआर मोटरसाइकिल। आज की जो हमारी वीडियो है वो है यूसी मॉडल के ऊपर है, जो 2015 मॉडल हमारे पास फुल रेस्टोरेशन के लिए आया था। ये बुलेट है जो हमारे पास पूरी तरह रेडी हो चुका है। इस बुलेट में हमने काम किया है, इसमें फुल रेस्टोरेशन का काम किया और फुल इसके इंजन का काम किया है। आइए पहले हम आपको इसकी पहले की ओल्ड कंडीशन दिखा देते हैं कि किस कंडीशन में बुलेट हमारे पास आया था, फिर आगे करते हैं वीडियो शुरू।
हो जाएगा।